हमने सोचा चलो प्लान करते हैं। मेरा ध्यान भटक रहा है एक्चुअली, बाहर ना पुलिस वाले खड़े हैं जगह जगह पे चेकिंग करने, तो बस वहाँ पे एक्चुअली अभी सैटरडे संडे है, छुट्टियाँ हैं, तो मोस्टली लोग चंडीगढ़ से सोलन की तरफ, कसौली की तरफ जाते हैं, तो हम भी वहीं जा रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल तो वैसे लंच का बना था प्रोग्राम कि लंच करेंगे और आ जाएंगे, है अभी भी वही प्रोग्राम है, लेकिन पहले कहीं और का था, लेकिन अब चेंज हो गया है। तो अब देखते हैं कहाँ जाएंगे। पहाड़ देख के ही खुश हो गई मैं, सच्ची बोलूँ। उससे पहले मेरा मूड ज़रा ऑफ सही था ऐसे ही। तो ये देखो, और ये रोहित, हेलो हेलो। व्यू एंजॉय करो। और मुझे लग रहा है बारिश और हम छाता नहीं लेके आए हैं, तो चलो कोई बात नहीं, देखेंगे, कहीं तो जाएंगे, मज़ा तो करेंगे ही। नहीं आए हुए हैं, मैं तो आया कालका मंदिर। आप आए हो ना, आप गए थे तब, शिमला गए थे जब तब आए थे। तो भाई रश देख लो, इतना रश है यहाँ पे, और आगे भी मिलने वाला है। तो यहाँ पे अभी फ़िलहाल हम पहुँचे हैं कालका। व्यू बहुत सुंदर है यार सच में, पहाड़ सही में, पहाड़ जहाँ पे हो ना वहाँ पे व्यू सुंदर होता ही है। वैसे भी हम लोगों को पहाड़ियों को पहाड़ ही पसंद आते हैं, चाहे जो मर्जी हो जाए, जहाँ मर्जी ले जाओ, आ जाके अपने पहाड़ी पसंद आएंगे हमें। भूख लग पड़ी, चिप्स लेके आए थे और पानी की बोतल घर पे ही रह गई। रोहित ने भर के रखी, लेकिन मैंने नहीं भरी थी। नहीं भरी थी, मैंने तो आपको बोला था कि भर दो। आगे जो ना ड्राइवर के साथ बैठा होता है, उसका काम नहीं होता है खिलाना। अच्छा है, भूख लग रही थी सच में, हमने ब्रेकफास्ट भी नहीं किया, क्योंकि ऐसे ही बन गया पर प्रोग्राम, कहीं चलते चलते और बस तो दे आपको दे। बारिश भी स्टार्ट हो गई फाइनली, और जाम इतना लगा हुआ है गाइस, पता नहीं बहुत ट्रैफिक जाम है, और बारिश हो गई है स्टार्ट। ह्यूमिडिटी है, अगर एसी नहीं लगा रहे तो गर्मी लग रही है, एसी लगा रहे तो ठंड लग रही है, ऐसा वाला सिस्टम चल रहा है। तो भी फिलहाल देखते हैं, बारिश तो है। लेकिन हम पहुंच गए और हमें बस बारिश बहुत थी और हम रिस्क नहीं लेना चाहते हैं, तो इसलिए हम आ गए हैं लॉट ऑफ ड्रिंक्स हियर। बाकी मैं गाड़ी से उतरने के बाद आपको दिखाती हूँ कि क्या है यहाँ पे। है तो वैसे सॉर्ट ऑफ लाइक मॉल टाइप, काफ़ी चीज़ें हैं लाइक अलग अलग, लॉट ऑफ ड्रिंक्स। तो एक वैसे रेस्टोरेंट है, और बाकी जाके पता चलेगा, हमने भी बस सर्च ही किया है तभी पता चला है। So finally we are in lot of drinks. हाँ ऊपर भी है दीदी, पर ऊपर देखने चल। हाँ यहाँ तो बारिश आ जाएगी। नहीं नहीं, ये तो मैं ऐसे देखने के लिए, फोटो खिंचवाने के लिए अच्छा है। हम तो फोटो खिंचवाने के लिए सोच रहे हैं यार, ये दफ्तर बाबू ले जा सकते हैं। हाँ लग जाता ही ऐसी। हमारी वीडियो बना रहा है, मैं नहीं कर रही। ये भी ले आओ ना। हाँ ये भी ले आओ।
आ गया। लो भाई लो, आओ खाएंगे ठाकुर साहब, आओ ठाकुर साहब।